घृत अमृतम। अगर आप परेशान हैं एलर्जी से, सुबह उठते ही छींके आने से, धूल मिट्टी और पॉल्यूशन से, वायरस जन्य रोगों से, सांस या दम के रोग से, सर्दी या जुकाम से या साइनस से, तो घृत अमृतम आपकी इन सभी समस्याओं के लिए है वन पैक सॉल्यूशन। और इसकी प्राइस मात्र 450 रुपए।